सदाकत का पैकर समंदर वफा का वो गमखार पहला रसूल खुदा का। नबी से वो नजरें हटाता नहीं है, यहाँ पर नबी है वो अब भी वही है। अबू बकर वो ईमान लाने बचाने में पहला, वो बारे खिलाफत उठाने में पहला। सदाकत शुजाअत में वो सबसे आगे, नबी की अताअत में वो सबसे आगे। रसूल खुदा पर फिदा होने वाला, वो जाने वफा पर फिदा होने वाला। वो सारे का सारा खुदा के लिए था, वो जिंदा फकत मुस्तफा के लिए था।